कभी याद दिलाना, ठीक है? हाँ सोचा खोने को कुछ होता ही नहीं तो पाता सब कुछ में। हाँ छोड़ना अभी सर दुख रहा है, हाउस पार्टी इंटरव्यूज में जवाब देता मत पूछ पे। आज अकेला छोड़ दो ना बाप, घर पे बिताना चाहता वक्त कुछ अब, बेटे की वापसी से कैसे होते सब खुश, देख अरसों के बाद लगे संतुष्ट में, नहीं करना चाहता लग पुश अब कुछ नसीब याद सही में। हाँ फुर्सत मिली झांका मैंने पास में, सफेद बनियान पे पीली दाल के दाग हैं कॉलर पे, अभी पाउडर और चटाई पे ताल, ये घर है सीधे सादे से या बधाइयाँ और तैयारी सही में वावे। हाँ समय बदल गया पर समय नहीं बुलाया, और बहुत कुछ मिला था और बहुत कुछ कमाया, बदनते बढ़ती स्याही ने अतीत के निशानों को मिटाए, कैसा जज करना तुमको। हाँ सुन ली तेरी बात पर विश्वास नहीं है, हाँ हाय हेलो मेरा हाल सही है, मुद्दे पे आना क्या एहसान चाहिए, बोलना कुछ कुत्ते ज्यादा भूखे इनको लाड चाहिए, क्यों आ रहे मुझे ज्ञान देने, हाँ मुझे राय नहीं चाहिए कोई, मैं सलमान नहीं है, मैं वापस क्योंकि दोहराने को इतिहास नहीं है, हाँ और एक जान से शिकायत क्योंकि चार चाहिए। या सुना एक बात है, मैं ओल्ड स्कूल कम्युनिकेशन के लिए चाहिए मुझे फैक्स, तू बोलता जिसको फ्लेक्स है उसको वेस्ट में बोलते कैप, और यहाँ पे बोलते चुप हो जाओ और साइड में जाके बैठ, ये नाटक चलते क्योंकि इंडस्ट्री को चाहिए एक्स, जब से पहना हाई फैशन मेरा फोकस बना रैक, तेरा पुराने गाने क्योंकि पर्सनल है डेड, इनकी वर्थ की तो बात ही नहीं है प्रैक्टिस हो रही नेट। या some things were never planned out, अब बैक बेंचर जैसे करूँ मैं भी स्टैंड आउट, अब बैक चैनल पे भी बोलते yeah is back now, yeah। ये 4 साल खोए इनकी याद भी नहीं है, हुआ इतना आइसोलेट कोई दरवाजे पे नहीं है, था खुद की परछाई में अब शाम भी डली है, अब रहने लगा शांत पर कोई राजी ही नहीं है, ये हाई बेवफाई इसकी माननी नहीं है, आवाज है बीमार पर हम झेल लेंगे लॉस, कसम से ये कोई फेज नहीं है बॉस, न जाने इस जुनून ने कब से सीन रखा बॉस, बकैती करने से तो मेरा गेन होगा बहुत शायद, इतना इंट्रोवर्ट मुझे फेम से है खौफ शायद, वेपन है कंसील मतलब ट्रेंड होगा शॉट ना।